के अजीम और जलाली नामे। आप में नाम की ख़िदमत में इस्लाम करता हूँ पादरी के मैनबस्म है और खुदाम के हम शुभ जारी करते हैं कि आज हम एक और टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं मुकदस कलाम में से पहला क्रंथियो उसका दसवा बस की उन्नीसवी आयसे में आपके लिए तलावत करता हूँ फरमाया गया है बस मैं क्या ये कहता हूँ कि बुतों की कुर्बानी कुछ चीज है या बुद्ध कुछ चीज़ हैं नहीं बाकी ये कहता हूँ कि जो कुर्बानी गैक में करती हैं श्यान के लिए कुर्बानी करती हैं ना कि खुदा के लिए और मैं नहीं चाहता कि तुम शातीन के शरीक हो तुम खुदाम के प्याले और शातीन के प्याले दोनों में से नहीं पी सकते खुदाम के दस्तरखान और शातन के दस्तरखान दोनों पर शरीक नहीं हो सकते पाकलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदांद की बरकत हो आमीन सजीजो कलाम मुक़दस की रोशनी में हम आज फिर कुर्बानी के तलक से सीखेंगे पिछले मैसेज में भी हमने कुर्बानी के मतलब कुछ बातें सीखी हैं और अब आगे बढ़ेंगे इस पैसेज के थोड़ा सा हम बैकग्राउंड में जाएंगे कि क्रंथस के जो लोग थे वो गैर कुमाम में से बुद्रस्तों में से वो मसीह पर ईमान लाए और मसीह के पैरोकार बने लेकिन जब भी उनके हाथ त्यौहार आते तो उनको भी यही आजमाइे जो हैं वो लहाक होती और गैर कुमी से जो निकले थे तो वहाँ पर कुर्बानी की जाती तो तीन हिस्से खास तौर पर उस कुर्बानी किए जाते थे एक तो कुर्बानी करने वाला ले जाता एक तकसीब कर ले जाता और एक जो पुजारी होता वो ले, वो जो है वो हिस्सा ले देता यूँ पुजारी के पास बहुत सारी जो है वो कुर्बानी के गोश के हिस्से जो है वो बन जाते और हम देखते हैं कि वो सबसे पहले अपनी कुर्बानी में से एक हिस्सा अपने भुत के लिए अपने खुदा के लिए वो निकाल देते और दूसरा हिस्सा पुजारी के लिए और फिर एक हिस्सा जो है वो अपने लिए रखते थे तो यहां पर पलूस जिस बात का जिक्र कर रहा है कि वो कुर्बानी खुदा के लिए नहीं की जाती थी बल्कि शैतान के लिए की जाती थी अब यहां पर साथ ही दो दस्तरखानों का जिक्र किया है एक शातिन का दस्तरखान है और एक खुदाउन का दस्तरखान है और खुदाउन का दस्तरखान जो है उसके बारे में तो दउद भी रू की हदायत से नबूती कलाम जबूर तेईस में करता है वो कहता है कि तू मेरे आकर दस्तर बिछाया है मेरा प्याला लबरेज होता है तो यहां पर वो उस प्याले का भी जिक्र करता है कहता है वो बरकत का प्याला है और यहां पर वो उस कुर्बानी का भी जिक्र करता है जिसमें हम सब शरीक हैं और वो यसु मसीह की है और में बड़ा वाजे करके वो कहता है कि क्या कुर्बानी का गोश खाने वाला कुरबान का शरीक नहीं है अब हमने ये नहीं है कि कौन कैसी कुर्बानी करता गार गार कौन सच्चा कौन झूठा हमें ये बात नहीं कर रहे हम तो मसीह मसरू की बात कर रहे हैं हम तो उस कुर्बानी की बात कर रहे हैं जिस कुर्बानी में मैं और आप शरीक हैं जिस कुर्बानी पर हमारा ईमान है जो एक ही और काम की कुर्बानी है तो कलाम कहता है कि कुर्बानी का गोश खाने वाला कुर्बान का का शरीक है और फिर हमारे लिए जो नहाएती ओनर की बात है वो ये है कि हमारे लिए खुदाوند ने दस्तरखानचाया है हम खुदाوند के दस्तरखान से खाते और पीते हैं हमें दुनिया के दस्तरखान या शातीन के दस्तरखान या दूसरे तरह के गोश्त और दावतें उड़ाने की जरूरत नहीं है जबूर, एक हम गाते भी हैं खामाना उन्होंने खाने तो गिरा मेरे अजीजों इस बात को हम अपनी जिंदगी के अंदर अप्लाई करें हम अपने ईमान पर मुसम्मम तरीके से खड़े हों और अगर इसी पैसेज को हम आगे बढ़कर देखते हैं तो वहां पर भी बड़ी तौर तो पर कहा गया है जो कुछ किसाबों की दुकानों में बिकता है वो खाओ और दीनी इम्तिया के सबाब से कुछ ना पूछो क्योंकि यहां पर हम बहुत दफा हमारे नसीब बहन भाई ये सवाल करते हैं कि जी देखो जी जब हम वहां से लेने जाते हैं कुछ साहब की दुकान से वहां भी तकबीर पड़ी होती है और फिर वहां से तो हम लेते हैं लेकिन कलाम इजाजत दे रहा है कि आप उस कुर्बानी के गोश्त को ले मूल और आप खाएं और इन दिनों में ही क्यों आपका दोस्त आपका अजीज आपका स्कूल फैलो यूनिवर्सिटी फैलो या आपका वो शख्स जो आपका पुलीग है इन्हीं दिनों में क्यों आपको गोश्त फ्री देने आता है बाकी दिनों में क्यों नहीं करता उसे चाहिए किस मोहब्बत के, के इवस वो हमेशा ही आपके साथ ऐसी मोहब्बत करे लेकिन इस कुर्बानी में हम शरीक नहीं हो सकते क्योंकि या तो हम यस्सू की कुर्बानी का फिर इनकार करेंगे और ऐसा हो सकता नहीं है कि हम मसीह का इनकार कर दें जो मेरे और तो आपके लिए मसरूब हुआ है तो आगे कहता है अगर बेईमानों में से कोई तुम्हारा तुम्हारी दावत करे और तुम जाने पर राजी हो तो जो कुछ तुम्हारे आगे रखा जाए उसे खाओ और दीन इंतजाम के हिसाब से कुछ ना पूछो मुझे एक शख्स कहता है पाजी साहब अगर कोई मुझे दावत करे तो दिखा लेनी चाहिए ना तो मैंने कहा कि दावत पहले क्यों तेरी हुई दूल्हे पहले, पहले क्यों सोचा तेरे दोस्त ने पहले क्यों नहीं सोचा कि मैं तेरी दावत करूं और जबकि पूरे मुल्क के अंदर पता है कि इन दिनों जो गोश्त है वो कुर्बानी का ही है वो जहां पर भी है अभी तो कुछों की दुकानें बंद हैं जहां से हमने मोल लिया या हमारे दोस्त ने मोल ले लिया तो मेरे अजीजों इस इन दिनों में हमें खास तौर पर जरूरत है किसी गोश्त वाली दावत में ना जाएं और अगर आप जाने पर राजी हों तो मेहरबानी करके वहां पर गोश्तने वाला का का शरीक है और वह कुरबानी खुदासी की है। मेरे पापों और को भी उठाया है और जब वो मेरे लिए मसलूब हो गया है और अब उसने मेरे लिए दस्तर खान बचाया मेरा पहला बिल बरेज होता है जब हम बादशाह में शरीक होते हैं क्या वो दस्तरखान काफी नहीं है जिसमें हम शरीक होते हैं यशु कहा जो मेरा गोश्त खाता और मेरा खून पीता है उसमें हमेशा की जिंदगी है अपनी हमेशा की जिंदगी को हमें जाया नहीं करना है चंद बोटियों की खातर जब यीशु अपना गोश्त खाने को और खून पीने को दे रहा है तो मेरे अजीज बहन भाई हमें उसी पाली ईमान रखना है हमें उसी में हमेशा की जिंदगी के तलब से हमें हमेशा की जिंदगी मिलती है और आगे भी लिखा है लेकिन अगर कोई तुमसे कहे कि यह कुर्बानी का गोश्त है तो उसके सबाब से जिसने तुम्हें जिताया और दीनी इम्तियाज के सबाब से ना खाओ वाजे है कि ना खाओ और आगे बहुत वाजे तौर पर बयान किया गया है उसने कहा दी इम्तियाज से मेरा मतलब ये नहीं है बाकी उस दूसरे का इम्तियाज है भला तेरी आजादी तेरे, तेरे दूसरे शख्स के लिए इम्तियाज से क्यों परखी जाए और आगे 31वीं आयत में बिल्कुल निचोड़ है का पास तुम खाओ या पियो या जो कुछ करो वो सब खुदा के जलाल के लिए करो तो क्या हम खुदा को जलाल देते हैं जब हम ऐसी कुर्बानियों में शरीक हो जाते जब हम इस तरह से खुदामंद का इनकार करते तो मसूबियत का उसकी कुर्बानी का उसके पापा को उठाने का इनकार करते हैं नहीं मेरे हजीजों हम उसमें शरीक नहीं हो सकते ना हम वो गोश खा सकते ना हम उस कुर्बान का, का शरीक है ना हम हमारा ये ईमान है ना हमारा ऐसा गीता है सो खुदा कलाम के वसीला से हम सब को बर्क कर दे और हमारे चैनल अब्राहम टीवी को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें अपने दोस्तों अपनी फैमिली के साथ उसको शेयर